के निर्देशित विषय के बारे में पत्र लिखिए जेम पहलू से अपने की हुई आपकी यात्रा आपने की हुई आपकी यात्रा प्रवास का वर्णन करते हुए अपने मित्र को पत्र लिखिए तो रमेश पुरोहित चार आकाशगंगा गंगा डेरी रोड राजकोट सत्तर बार बेहजार तेर न दिवसे लखेलो पत्र प्रिय मित्र हितेश जय हिंद तुम्हारा पत्र तीन दिन पहले आया था लेकिन मैं कन्याकुमारी के प्रवास में था और कल ही लौटा हूँ कन्याकुमारी भारत का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है यह तमिलनाडु राज्य में भारत के एकदम दक्षिणी चिरे पर स्थित है हम दादर मद्रास एक्सप्रेस ट्रेन से चेन्नई पहुंचे हम वहां के मीनाक्षी होटल में ठहरे थे वहां दिसंबर महीने से ही काफी ठंड पड़ने लगती है दूसरे दिन हम एसटी बस द्वारा कन्याकुमारी की ओर चल पड़े सारा मार्ग नारियल के वृक्षों से भरा हुआ था हरियाली देखकर मन झूम उठ, उठता है कन्याकुमारी एक छोटा सा कस्बा है हमने शाम के समय समुद्र तट पर भारी भीड़ देखी लोग वहां का सूर्यास्त देखने के लिए एकत्र हुए थे सूर्य का वैसा भव्य रूप मैंने पहले कभी नहीं देखा अगले दिन कन्याकुमारी का प्राचीन मंदिर और विवेकानंद शिला स्मारक देखा विवेकानंद की सुंदर मूर्ति दर्शनीय है हमने कन्याकुमारी के बाजार से शंख और छिपो से बनी हुई कुछ चीज वस्तुएं खरीदी और अल्बम खरीदे कुछ चित्र में तुम्हें भेज रहा हूँ प्रणाम कहना तुम्हारा मित्र विनय त्यार पे बीजो पत्र है बीमारी के अवकाश के लिए कक्षा शिक्षक को पत्र लिखे तो पचीस आ शेरी नाम है पच्चीस आसाधन आशा सदन महात्मा गांधी मार्ग राजकोट पत्र आदरणीय गुरुवर कक्षा आठ कल शाम मुझे जोर की ठंड लग, लग कर बुखार आ गया डॉक्टर को दिखाया उन्होंने बताया कि यह मलेरिया का बुखार है और इसका कुछ दिन तक ठीक ढंग से उपचार करना होगा स्वस्थ होने में कम से कम एक सप्ताह तो लग ही जाएगा अतएव आपसे प्रार्थना है कि मुझे एक सप्ताह का अवकाश प्रदान करें इस बीच मेरी पढ़ाई का जो नुकसान होगा मैं स्वस्थ होने की ही होते ही उसकी पूर्ति कर लूंगा आपका आज्ञाकारी शिष्य महिपाल रांदेरिया कक्षा आठ ब त्रिजू से अपने स्कूल की किसी समस्या के बारे में प्रधानाचार्य को पत्र लिखे ओमान प्रधानाचार्य सरदार विद्या मंदिर पंद्रह दस बेहजार तेरह विशेष है विद्यालय के पुस्तकालय में विज्ञान और वैज्ञानिकों से संबंधित पुस्तकें न होना आदरणीय गुरु जी सविनय निवेदन है कि हमारे विद्यालय के पुस्तकालय में साहित्य की पुस्तकों की भरमार है एक एक लेखक की कई कई पुस्तकें हैं इन पुस्तकों में कविता कहानी और उपन्यास आदि रचनाएं हैं परंतु विज्ञान से संबंधित पुस्तकें नहीं है वैज्ञानिकों की जीवनी संबंधित पुस्तक तो एक भी नहीं है ऐसी पुस्तकें पढ़ने से बहुत प्रेरणा मिलती है वैज्ञानिकों के अनुभव विज्ञान के प्रति रुचि लगा जगाते हैं पुस्तकालय में इनका अभाव बहुत खटकता है आशा है आप इस अभाव की पूर्ति पर ध्यान देंगे आपका आज्ञाकारी शिष्य सुधीर कापड़िया कक्षा आठ अ प्रश्न बीजों से सोचिए और लिखिए अगर तुम मोबाइल फोन पर अपने मित्र को एसएमएस द्वारा बधाई संदेश भेजना चाहते हो तो क्या लिखोगे तो मेरे प्यारे रामू वकृत्व स्पर्धालय में स्पर्धा में प्रथम आने पर ढेर सारी बताई अपनी ओर से मैं टाइटन घड़ी भेज रहा हूं अब तो पार्टी में ही मिलेंगे अभिनंदन तुम्हारा ही निखिल बीजू से तुमने इस बार छुट्टियों में क्या क्या किया यह अपने मित्र को कंप्यूटर पर ईमेल द्वारा बताना हो तो क्या लिखोगे तो प्रेम को स्टेशन रोड अहमदाबाद 20 नवंबर 2013 प्रिय अविनाश इस बार हमने छुट्टिया अहमदाबाद में ही बिताने का निर्णय किया था इसीलिए मुझे इस अवकाश का उचित ढंग से उपयोग करना था मैं नियत प्रातः काल व्यायाम शाला जाता था वहां तरह तरह के व्यायाम के साथ साथ योग का भी अभ्यास करता था दोपहर को भोजन के बाद कुछ समय दूरदर्शन देखता था उपराह अपराहन में साइकिल पर बैठकर मैं कंप्यूटर क्लास में जाता था मैं नित्य प्रातःकाल व्यायाम शाला जाता था वहां तरह तरह के व्यायाम के साथ साथ योग का भी अभ्यास करता था दोपहर को भोजन के बाद कुछ समय दूरदर्शन देखता था और अपराहन में साइकिल पर बैठकर कंप्यूटर क्लास में जाता था प्रश्न त्रीजो लिखिए शु लखवा तो दिए गए प्रासन प्रशासकीय शब्दों को आधार पर वाक्य बनावाना प्रासकीय शब्द अधीक्षक तो शर्मा जी कई वर्षों तक रेडियो के समाचार विभाग के अधीक्षक रहे हैं प्रभारी तो उसने सूचना विभाग के प्रभारी का पद संभाला आईकर तो आयकर आई छिपाना अपराध है प्रशासन तो पूर्व सूचना मिलने पर भी प्रशासन ने कई सक्रियता नहीं दिखाई प्रश्न नंबर चार डायरी के रूप में लिखिए किसी एक पूरे दिन के अपने अनुभव का विवरण अहमदाबाद 16 अक्टूबर 2013 कल 16 अक्टूबर थी नवरात्रि का पहला दिन एक तरफ मन में उमंग और दूसरी तरफ चिंता थी उमंग इस बात की थी कि डांडिया रास देखने खेलने को मिलेगा वादियों की मधुर धुने कानों में रस घोलेगी चिंता इस बात की थी कि कुछ ही दिनों में प्रथम सत्र की परीक्षाएं आने होने वाली थी पहला प्रथम प्रश्न पत्र अंग्रेजी का था पता नहीं इस विषय के प्रति मुझे क्यों अरुचि थी थोड़ी तैयारी की थी पर बहुत काम बाकी था। चिंता न कर क्या सब कुछ अंबा मैया पर छोड़ कर निश्चित हो गया बीजू से वार्षिक महोत्सव वार्षिक महोत्सव में सर्वश्रेष्ठ वक्ता का पुरस्कार मिलने का आपका अनुभव मुंबई 12 जनवरी 2014 हमारे विद्यालय का इस वर्ष का वार्षिक महोत्सव मेरे लिए एक सुनहरी यादगार घटना बन गया है उत्सव में वक्तृत्व स्पर्धा का भी आयोजन था विषय था विज्ञान साप या वरदान स्पर्धा का अंतिम वक्ता मैं था लेकिन मुझे प्रथम पुरस्कार मिला मित्र हैरान थे कि यह बहुत कम बोलने वाला आज इतना धड़ाधड़के से बोल रहा है सचमुच इस समय मेरी वाणी पर सरस्वती विराजमान हो गई थी शाम को पिताजी घर लौटे तो बहुत खुश थे उन्होंने अदालत में प्रतिवादी के वकील को अपनी दलीलों से परास्त कर दिया था सचमुच आज का दिन तो हमारे लिए सरस्वती का दिन ही त्रीजो से अपने जीवन का कोई सुखद अनुभव सूरत 17 नवंबर 2013 आज का दिन तो सचमुच अविस्मरणीय रहा दिवाली के मेले में जाने के लिए माँ ने बीस रुपए दिए थे अब उस छोटी सी रकम में क्या मेले का आनंद लिया जा सकता है इसमें पांच रुपए तो बस के किराए के ही निकल जाएंगे मैंने मेले में जाने के लिए मैं निकल ही रहा था कि मेरे मामा जी आ गए वो बोले मेला देखे तो मुझे भी बरसों हो गया चलो मैं भी आज मेले का आनंद ले लू मैं मामा जी की बाइक पर सवार हुआ और फटफट -फट करती हुई उनकी बाइक सड़क पर हवा से बातें करने लगी मेले में हमने खूब आनंद किया समोसे खाए लस्सी भी गुलाब जामुन का स्वाद भी लिया फोटो खींचकर निशानेबाजी में इनाम जीता और चरखी पर बैठे हाथी की सवारी का भी आनंद लिया इतना सब आनंद लेने के बावजूद मेरे बीस रुपए जैसे के तेसे जेब में पड़े रहे मेले में घूमने का वह सुखद अनुभव शायद ही कभी भूल पाऊंगा इसका श्रेय मामा जी को जाता है સ્વાધ્યાય છે મિત્રો સ્વાધ્યાયમાં માત્ર એક જ પ્રશ્ન આપેલો છે નીચે ઊંઘ આવતી હતી આનંદનો પાર ન હતો ક્યારે સવાર પડે તેની રાહ જોતો હતો સ્કૂલમાંથી માંથી પર્યટનમાં જવાના આનંદની કલ્પના કરતા કરતા મને ઊંઘ આવી ગઈ વહેલી સવારે ચાર વાગ્યે એલાર્મ વાગ્યું અને મમ્મીનો અવાજ સંભળાયો રાકેશ ઉઠ ચાર વાગી ગયા હું આનંદ અને ઉત્સાહથી ઉઠ્યો મનમાં ડર પણ હતો કે ગુરુજી નહીં. સ્નાન વગેરે પતાવીને પહોંચ્યો. બધા બધા સાથીઓ સાથીઓ આવી આવી પહોંચ્યા હતા. ગુરુજીએ તેને બેસાડ્યા અને અમે પર્યટન માટે નીકળી પડ્યા તો મિત્રો આ હતું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ આપણા સ્વાધ્યાયનું નું સોલ્યુશન ફરી મળીશું આવા જ એક સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સાથે નેક્સ્ટ વિડીયો લેક્ચરમાં ત્યાં સુધી જય હિન્દ जय भारत